600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये खाली आओ बुढ़न 800 रुपये खाली 800 रुपये धन्यवाद 800 रुपये 800 रुपये करो मोदी 100 200 500 600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये खाली 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये करो कला की बोलो 100 200 खाली 200 रुपये खाली 200 रुपये जाने 200 रुपये 250 रुपये 250 रुपये करो जी बोले दो बोले बोलो 250 रुपये 300 रुपये 350 रुपये 400 रुपये 400 रुपये खाली 400 रुपये 4 पैसे कर लो रे 400 रुपये 450 रुपये 500 रुपये 500 रुपये 500 रुपये करो जी 800 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये करो कलाद की बोलो 500 बोलो 500 रुपये 600 रुपये 800 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये बोलो 100 200 200 200 300 रुपये 300 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 400 रुपये ले 400 रुपये 500 रुपये 500 रुपये 500 रुपये करो जी 800 रुपये सर भरसरी ಏನಾಯ್ತು ಅಂತ ಹ್ಯಾಂಗ್ ಹೋಯ್ತು ಓ ಸರ್ ರಾಗ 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 बोलो जी 60 रुपये 70 रुपये 80 रुपये 90 रुपये 90 रुपये 95 रुपये 95 रुपये 100 रुपये 105 रुपये 105 रुपये 110 रुपये 110 रुपये 110 रुपये 115 रुपये 115 रुपये खाली 115 रुपये एक दूसरे का है तो पूरी 115 रुपये 115 रुपये 120 रुपये 120 रुपये 120 रुपये 120 रुपये 125 रुपये 125 रुपये करो जी बोलो अंदर मिलाल बाहर मिलाल अंदर मिलाल बाहर मिलाल बोल रहे भाई बोलो 600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये अच्छा है मैं कल 900 रुपये 900 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये मेरा माल अच्छा है 1000 रुपये सवेरे माल कम है 1000 रुपये 1100 रुपये 1200 रुपये 1200 रुपये
1500 मांगने का 1200 मांगने 1200 रुपये 1200 रुपये दे 1200 रुपये 1200 रुपये करो जी बोलो ये बोलो बोलो 100 200 300 300 400 500 500 600 600 600 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये बंगाली नहीं भाई माल है तो नहीं एक लेने में 700 रुपये करो माला तुम कह रहे यार